अस्सलाम वालेकुम। तो भाई आज की इस वीडियो में मैं यहाँ पर 40,000 रुपीज में पीसी बिल्ड करने वाला हूँ। यस, एंड ये वीडियो बनाने की वजह सिंपली ये है कि मैंने ऑलमोस्ट तमाम पीसी बिल्ड्स इस पास्ट पीरियड में कवर कर चुका हूँ। चैनल पर मौजूद है, आप जाके देख सकते हैं। 40,000 रुपीज वाला पीसी बिल्ड रह चुका था। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर न्यू है तो फटाफट से चैनल को कर दें सब्सक्राइब और साथ ही बने बेल आइकन को भी कर दें प्रेस। इसके अलावा आपके भाई ने टिकटॉक पर भी अकाउंट बना चुका हूँ। भाई छप्पड़ी वाली हरकतें यहाँ पे नहीं होने वाली है। सिंपल यहाँ पर मैं अपनी वीडियोस को अपलोड किया करूंगा और कुछ ऐसी वीडियोस होंगी जो स्पेशली टिकटॉक पे ही आएंगी। तो जल्दी से जाके भाई के अकाउंट को फॉलो करो और वीडियोस को जाके लाइक कर दो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस कमाल की वीडियो को। तो 40,000 रुपीज में तो सबसे पहले हम यहाँ पर पीसी बिल्ड करने वाले हैं। इसमें जो प्रोसेसर यूज होने वाला है वो कोर i5 का 3rd जनरेशन होने वाला है। सब्र करो यार, बता रहा हूँ मैं i5 3rd यहाँ पे क्यों यूज किया है। फर्स्ट ऑफ ऑल i5 3rd में आपने 3570 यूज करना है। मदरबोर्ड में आपने S61ME यूज करना है। 8GB रैम आपने यूज करनी है जो कि एटलीस्ट 1600 मेगाहर्ट्ज की हो। 500GB की आपने यहाँ पे हार्ड ड्राइव यूज करनी है एंड यहाँ पर 128GB की SSD को भी पेयर कर लेना है। 500 वॉट 80+ की पावर सप्लाई यूज करनी है। नॉर्मल केस के साथ ये पीसी आपको अराउंड 22,000 रुपीज तक का कॉस्ट कर लेगा। हम यहाँ पे i5 4th जनरेशन को भी यूज कर सकते थे। इशू यहाँ पे सिंपली ये आता है कि हमें फिर यहाँ पर SSD को पेयर नहीं करना पड़ता और आज के टाइम पे SSD नहीं लगा रहे तो यार मतलब क्या ही लगा रहे हो, आप चुने ही लगा रहे हो। और हमने यहाँ पर पावर सप्लाई भी अच्छी वाली यूज की है तो ऑब्वियसली इसमें भी थोड़ा बजट जाने वाला है। तो यही पीसी स्पेसिफिकेशंस बिल्कुल बेस्ट है। अब यहाँ पे बात करते हैं सिंपली ग्राफिक्स कार्ड की, जिसके लिए हमारे पास तकरीबन 18,000 रुपए बजट बचता है। और 18,000 रुपए में जो ग्राफिक्स कार्ड मेरे नजदीक अभी आजकल मार्केट में करंटली चल रहे हैं, अगर आपको RX 564GB मिल सकता है देन फर्स्ट ऑफ ऑल इसी ग्राफिक्स कार्ड को ही बाय कर लो। काफी अच्छी परफॉर्मेंस देने वाला है। अदरवाइज हम यहाँ पर GTX 950 बाय कर सकते हैं 2GB। अगर तो आपको दोनों ग्राफिक्स कार्ड नहीं देखने को मिल रहे या महंगे देखने को मिल रहे हैं तो आप GTX 750 Ti को भी यूज कर सकते हैं। तीनों ग्राफिक्स कार्ड की परफॉर्मेंस ऑब्वियसली आपस में डिफरेंट है। तो अगर आपने बेंचमार्क्स वगैरह चेक करने तो सिंपली यूट्यूब पे जाएं, स्पेसिफिकेशंस को पुट करें और ग्राफिक्स कार्ड का नाम जरूर मेंशन कर देना। देन आपको जो स्पेसिफिकेशंस के साथ जो बेंचमार्क्स देखने को मिलेंगे वो बिल्कुल एक्यूरेट होने वाले हैं। मेक श्योर लेटेस्ट से लेटेस्ट वीडियोस देखो ताकि आपको वहां पर जो बेंचमार्क्स मिले वो ज्यादा एक्यूरेट देखने को मिले। मेरे अकॉर्डिंग ये पीसी आज के टाइम पे बिल्कुल डिसेंट है। एटलीस्ट मिनिमम स्पेसिफिकेशंस पे ये उतर ही जाता है। तो आज के टाइम पे अगर आपके पास ये पीसी है तो आप एक डिसेंट किस्म की गेमिंग को एंजॉय कर सकते हैं। तो यही था यहाँ पे पीसी बिल्ड। टिकटॉक अकाउंट को फॉलो करना मत भूलना और बाकी पीसी बिल्ड्स की वीडियोस देखनी है तो सामने चैनल पर शो हो रही है।